Hello students, today we will start lesson 2 of your English book, When Lincoln Was a Boy. In this lesson, I'll tell you a story of Abraham Lincoln, who was American president. Now, start, look at the picture, discuss in pairs. What are these children doing? Here some children are doing something. What are they doing? First boy is watering the plants. Here in next picture, we can see some boys are playing on the tree. In third picture, we can see some children are playing in the garden. And in last picture, we can see one girl with a puppy. Now let's start the story. Abraham Lincoln became one of the greatest presidents of the United States of America. Abraham Lincoln, America ke ek mahan president bane. When he was a child in the early 18s, his family lived in Kentucky. जब वो छोटे थे तब अपनी फैमिली के साथ इंडियाना के केंटकी में रहते थे एंड लेटर इन इलिनियस और बाद में वो इलिनियस चले गए थे. इन दोज डेज पीपल वर मूविंग टू फाइंड अ सुटेबल प्लेस टू सेटल. ये उन दिनों की बात है जब वो लोग वहाँ के लोग बहुत परेशान होते थे, उनके लिए रहने के लिए कहीं कोई जगह नहीं थी. They would settle in a forest and clear some portion of it to farm. उन्होंने जंगल में रहना सुटेबल समझा और जंगल में रहने के लिए चले गए और वहाँ जाकर उन्होंने जंगल का कुछ एरिया, कुछ जगह उन्होंने साफ की जहाँ पर वो लोग फार्मिंग कर सकें. Abraham's family worked very hard too. Abraham की फैमिली भी बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क करती थी. From the age of 7, जब Abraham 7 years के थे, Abraham helped his family by cutting wood and helping in farming. वो अपनी फैमिली को लकड़ियाँ काटने में और फार्मिंग यानी कि खेती करने में हेल्प करते थे. Everyone liked him. हर कोई उनको बहुत पसंद करता था. He was called Abe. उन्हें सब प्यार से एब बुलाते थे. One summer day, एक दिन गर्मियों में Abe and his friend Austin were playing in the woods. Abe और उसका friend Austin लकड़ियों में खेल रहे थे. They swung on a great grapevine swing. वो दोनों झूला झूल रहे थे. कहाँ पर? एक अंगूर की मोटी बेल के ऊपर झूला झूल रहे थे. They swung up into the blue sky. वो लोग इतना ऊंचाई पर झूल रहे थे जैसे कि स्काई को छू रहे हो. And far out over the wide creek. और फिर नीचे आते थे तो ऐसा लगता था जैसे नदी को पार कर रहे हो. It was great fun. बहुत मज़ा आ रहा था. They smiled and laughed and sang and whistled. वो हंस रहे थे, मुस्कुरा रहे थे, खिलखिला रहे थे और गाना गा रहे थे और सीटी बजा रहे थे. Then Austin said, let us play the hide and seek game. तो तब ऑस्टिन ने कहा, चलो हम लोग हाइड एंड सीक गेम खेलते हैं. All right, said Abe. Abe ने कहा, ठीक है, let us go to the cave. चलो हम लोग गुफा में चलते हैं. It's the best place in the world to play the hide and seek game. ये दुनिया का सबसे अच्छा प्लेस है जहाँ पर हाइड एंड सीक गेम खेला जा सकता है. They jumped to the ground and started towards the cave. उन्होंने झूले से जंप करके नीचे आए और गुफा की तरफ चल दिए. You are right, said Austin. Austin ने कहा, तुम ठीक कह रहे हो. That cave is the best place in the world too. वो गुफा दुनिया का सबसे अच्छा प्लेस है हाइड एंड सीक गेम खेलने के लिए. Just then they heard a strange sound, a cry. तभी अचानक उन्होंने एक रोने की एक अजनबी आवाज़ सुनी. Both boys stopped instantly. दोनों लड़के अचानक रुक गए. What was that? ये क्या था? Whispered Austin. Austin फुसफुसाया. It sounded like a baby crying. ऐसा लग रहा है कि कोई छोटा बच्चा रो रहा हो. A baby out here in the woods, said Austin. Austin ने कहा, एक छोटा बच्चा यहाँ लकड़ियों में. There could not be Abe. Abe वहाँ पर नहीं हो सकता है. Of course not, Austin. Abe ने कहा, Austin, निश्चित ही नहीं होगा. I said it sounded like one. मैंने कहा कि ऐसी आवाज़ आ रही है. Then the boy heard the cry again. फिर लड़कों ने फिर से रोने की आवाज़ सुनी. I cannot understand it, said Austin. Austin ने कहा, मैं समझ नहीं पा रहा हूँ इसको. It is coming from those bushes, said Abe. Abe ने कहा, ये आवाज़ उन bushes में से आ रही है. I am going to see what it is. मैं वहाँ देखने जा रहा हूँ कि क्या है. Austin seized Abe's arm. Austin ने Abe के हाथ को अपनी तरफ खींचा. Don't go over there. उसने बोला कि वहाँ पर मत जाओ. He said, it might be a panther. Austin ने कहा, वहाँ पर हो सकता है एक तेंदुआ हो. A panther can cry just like a child. एक तेंदुआ जो होता है वो एक छोटे बच्चे के रोने की आवाज़ निकाल सकता है.
बट इट माइट बी समथिंग दैट इज बैडली हर्ट, सेड एव. एव ने कहा, लेकिन वहाँ निश्चित ही कोई है जो बहुत बुरी तरह से घायल है. आई थिंक इट इज अ पैंथर, मुझे लगता है कि वहाँ पर पैंथर होगा. आई वुड नॉट गो नियर दोज बुशेज, मैं वहाँ पर झाड़ियों के पास नहीं जाऊँगा. आई विल वेट टिल इट क्राइज अगेन, सेड एव. एव ने कहा, मैं वहाँ पर जाकर वेट करूँगा जब तक कि दोबारा से रोने की आवाज़ नहीं आती. सेड ऑस्टिन, देयर इट इज. ऑस्टिन ने कहा, वहाँ पर है वो. आई नो इट इज समथिंग दैट इज हर्ट, सेड एव. एव ने कहा, मुझे पता है वहाँ पर जो कोई भी है उसको चोट लगी है. इट हैज दैट काइंड ऑफ साउंड, आई एम गोइंग. वो ऐसी आवाज़ निकाल रहा है जैसे कि वो चोट लगा हुआ हो, उसको चोट लगी हो. मैं जा रहा हूँ. ही रैन टूवर्ड्स द बुशेस, वह झाड़ियों की तरफ भागा. ऑस्टिन वेटेड जस्ट मिनट, ऑस्टिन ने एक मिनट वेट किया. देन ही फॉलोड, उसके बाद वो रुक गया और एव के पीछे चला गया. ही कुडंट स्टे बैक व्हेन हिज फ्रेंड वेंट ऑन, वो अपने आप को रोक नहीं पाया जब उसका फ्रेंड पीछे चला गया था. द बॉयज हैड रीच्ड द बुशेस व्हेन दे हियर्ड द क्राई अगेन, जब वो दोनों झाड़ियों के पास पहुंचे तो उन्होंने रोने की आवाज़ फिर से सुनी. इट वॉज राइट बाय द प्लेस वेयर दे वर स्टैंडिंग, ये वहीं था जहाँ पर वो दोनों खड़े हुए थे. दे पार्टेड द ब्रांचेस एंड एज एव हैज एक्सपेक्टेड, उन्होंने झाड़ियों को हटाया और जैसा कि एव ने एक्सपेक्ट किया था, देयर वॉज समथिंग दैट वॉज हर्ट, वहाँ पर कोई था जिसको चोट लगी हुई थी. देयर ले अ लिटिल डॉग विद अ ब्रोकन लेग, वहाँ पर एक छोटा सा पपी लेटा हुआ था जिसका पैर टूटा हुआ था. पुअर डॉगी सैड एव, एव ने कहा, बेचारा डॉगी, पुअर डॉगी सैड ऑस्टिन, ऑस्टिन ने कहा, बेचारा डॉगी. द लिटिल डॉग लुक्ड एट देम, जो प्यारा डॉगी था वो उन दोनों की तरफ देखने लगा. देन ही क्राइड अगेन एंड अगेन, और फिर वो जोर जोर से बार बार रोने लगा. डू नॉट क्राई डॉगी सैड एव, एव ने कहा, पपी मत रो. आई विल फिक्स योर लेग, आई नो हाउ, मैं तुम्हारे पैर को जोड़ दूंगा, मुझे पता है कैसे. ही मेड अ स्प्लिंट ऑफ स्टिफ बार, उसने एक मोटी सी लकड़ी का एक पट्टी बनाई जिससे उसके पैर को सपोर्ट दे सके. देन ही पुट द स्प्लिंट ऑन द ब्रोकन लेग एंड टाइड इट स्ट्रिप्स ऑफ सॉफ्ट बार, फिर उसने उसकी टूटी हुई लेग पर वो लकड़ी की पट्टी रखी और उसको पेड़ की पतली पतली टहनियों से उसको बांध दिया. ऑस्टिन वॉच्ड हिम. आई विश आई न्यू हाउ टू मेक अ स्प्लिंट, ही सैड. उस ऑस्टिन ने कहा कि काश मुझे भी ये स्प्लिंट बनाना आता होता. फादर शोड मी, सैड एव. एव ने कहा, मेरे पिता ने मुझे सिखाया है. द पुअर लिटिल डॉग स्टॉप्ड क्राइंग, जो प्यारा डॉगी था उसने रोना बंद कर दिया. एंड लिक्ड एव्स हैंड, और एव के हाथ को चाटने लगा. दैट वॉज हिज वे ऑफ सेइंग थैंक यू, वो इस तरह से एब को थैंक यू बोल रहा था. लेट अस हाइड हिम इन अवर केव, और फिर एव ने कहा कि हम इसको अपनी गुफा में छिपा देते हैं. टिल ही कैन वॉक, जब तक कि ये चलने नहीं लगता. द वेरी थिंग सेड ऑस्टिन, उसने कहा, ऑस्टिन ने कहा कि हाँ ठीक है, ऐसा ही करते हैं. आई विल गो ऑन अहेड एंड मेक अ बेड ऑफ लीव्स, मैं तुमसे आगे जाता हूँ और गुफा में जाकर एक पत्तों का बेड बनाता हूँ. एव लिफ्टेड द डॉग जेंटली एंड कैरीड हिम टू द केव, एव ने डॉगी को बहुत प्यार से उठाया और गुफा की तरफ ले गया. जेंटली ही प्लेस्ड हिम ऑन द बेड ऑफ लीव्स, उसने प्यार से डॉगी को पत्तों के बेड पर रखा और एंड पेटेड हिज हेड, और उसके सिर को सहलाने लगा. आई विल टेक केयर ऑफ हिम, सेड एव. एव ने कहा, मैं इसका ध्यान रखूंगा. आई लिव नियर टू द केव देन यू डू ऑस्टिन, ऑस्टिन मेरा घर तुम्हारे घर से पास में है, मैं गुफा के पास ही रहता हूँ. I would look after him if I could, said Austin. Austin ने कहा, अगर मैं कर सकता तो मैं भी इसकी देखभाल जरूर करता. You know that, do you not, Ev? तुम ये जानते हो या नहीं, Ev? Of course I do, said Ev. Ev ने कहा, मैं निश्चित ही जानता हूँ. You would never let the poor dog go hungry. तुम इस प्यारे डॉगी को भूखा नहीं छोड़ोगे. I am sure about that. मैं इसके लिए निश्चिंत हूँ. Then the boys patted the dog again and went away. उन दोनों लड़कों ने डॉगी को प्यार से सहलाया और फिर चले गए. That evening, Eve took some food and water to the dog. उस दिन शाम को एव डॉगी के लिए थोड़ा सा कुछ खाने का सामान और पीने के लिए पानी लेके आया. He fed the puppy. उसने डॉगी को खाना खिलाया. Gave him a little fresh water
टू ड्रिंक, और उसने उसको डॉगी को पीने के लिए पानी दिया। एंड मेड अ न्यू बेड ऑफ लीव्स फॉर हिम, और उसके लिए नया पत्तों का बेड बनाया। ही डिड दिस एवरी डे, उसने ऐसा हर रोज किया। एज सून एज द डॉग कुड वॉक, जितने जल्दी हो सके वो डॉगी चलने लगे। एव टुक हिम होम, और एव उसको अपने घर ले आया। द ब्रोकन लेग वॉज अ लिटिल क्रूक्ड बट इट वॉज स्ट्रॉन्ग, जो उसकी टूटा हुआ पैर था वो थोड़ा सा कमजोर था, काफी मजबूत हो चुका था। एव नेम्ड द डॉग हनी, एव ने डॉगी को नाम दिया हनी, बिकॉज ही लव्ड हिम डियरली, क्योंकि एव डॉगी को बहुत ज्यादा प्यार करता था। एंड द डॉग लव्ड एव डियरली टू, और डॉगी भी उसको बहुत ज्यादा प्यार करने लगा था। एंड फॉलोड हिम एवरीवेयर, और जहाँ कहीं भी एव जाता था उसके पीछे पीछे वो डॉगी हमेशा जाता था। थैंक्स फॉर वॉचिंग।